10 बजे के बुलेटिन की शुरुआत इंडिया न्यूज के साथ। नमस्कार, आपके साथ हूं मैं राजीव शर्मा और बड़ी खबर के साथ शुरुआत कर लेते हैं, जहां पर कफ सिरप मामले में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री सीएम मोहन यादव का एक्शन सामने आया है। 3 अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि हम लापरवाही बर्दाश्त नहीं करेंगे। मोहन यादव दुकानों में मौजूद स्टॉक को जब्त करने की उन्होंने बात कही है। जहरीले सिरप पीने से मध्य प्रदेश में अब तक 17 बच्चों की मौत हो चुकी है। कातिल सिरप का कहर, आखिर किसने मिलाया जहर? कफ सिरप मामले में सीएम मोहन यादव का मध्य प्रदेश में एक्शन। 3 अधिकारियों को सस्पेंड किया। लोगों से जाकर मिले, कहा लापरवाही बर्दाश्त नहीं करेंगे। दुकानों में मौजूद स्टॉक को जब्त किया जाए। बड़ी खबर इस वक्त की, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव इस वक्त एक्शन में दिखाई पड़ रहे हैं और उन्होंने कफ सिरप मामले पर कड़े एक्शन की बात कही है। 3 अधिकारी सस्पेंड किए। बड़ी कार्रवाई जो कंपनी बनाती है उसके खिलाफ भी मध्य प्रदेश सरकार जल्दी ही सख्त कदम उठाने की तैयारी में है। जहरीला सिरप पीने से मध्य प्रदेश में अब तक 17 बच्चों की मौत हो चुकी है।